अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब यूट्यूब चैनल दे पे मैं बशीर अहमद कारलू। आज वीडियो एक नए तरीके की बने पे हैं। वीडियो से हलना चुलना नहीं है। मैंने आज मुकम्मल बकरियों को अलहदा करके सारी बकरियों को देखें, वो लड़के को मैंने भेजा है, सब बकरियों को मौके पे इकट्ठा करें और एक दोस्तों को पता भी चले। ये मैं बात करता हूँ, नकद करता हूँ, ये बनावटी बात नहीं होती मेरे भाई। देखे ना, अभी तो जानवर कुछ बाहर हैं, सब जानवर इकट्ठा कर रहे हैं एक साइड पे रियाज के इर्द गिर्द खड़ा के सब वीडियो बना रहे हैं और बकरियों का दूध दिखा रहे हैं सुबह। चल चाचा इस साइड वालियां भी सारियां वाला आज भाइयों के लिए शौक दिखवा रहे हैं। आज डीडीपी बकरियों के फार्म का शौक दिखवा रहे हैं और बकरियां दूध वाली दिखाएंगे इंशाल्लाह। रियाज को मैंने समझा लिया है, मैंने कहा है आज दूध वाले इकट्ठा कर लो। गुलामाबाद तो सही में नाल साइड कर खड़े सा को वीडियो बनावन दी है मेहरबानी में सारे माल को। माशाल्लाह आज रियाज हंजरा को पता चलता है कि रियाज हंजरा वाकया बकरियों के फार्म में खड़ा है। माशाल्लाह आज पूछते हैं रियाज भाई के बकरियों के फार्म में। माशाल्लाह मैं देखे ना, आपका शौक ऐसा पूरा हो जाएगा ज़बरदस्त। माशाल्लाह चफे हर किस्म में फार्म के बाहर जा रहा हूँ। डीडीपी बकरियों के फार्म के अंदर ज़िंदगी का कोई पता नहीं है। रियाज अंजरा को मैंने आज कहा है कि आज वीडियो बनाते हैं यादगार और बकरियों का दूध दिखाएगा। हम जा रहे हैं फार्म के अंदर, हम आपको हर बकरी का दूध दिखाते जाएंगे। लोग कहते हैं कि जनाब ये बनावटी दूध वगैरह है, इसलिए मुझे आज एहसास हुआ तो हर बकरी का सिर्फ कुछ बकरियों की कीमत भी बताता जाएगा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो आज आपको दूध दिखाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, मैं रियाज भाई के पास जा रहा हूँ। रियाज भाई जैसे बकरी का मैं रेट पूछूं, बकरी का दूध हैवाना दिखाता जा। बाकी जनाब आला ये कोई आम फार्म नहीं है, हंजरा गोट फार्म आज का नहीं है, हम भी बच्चे थे उनसे भी पहले का फार्म है। ठीक है, जो इनका रियाज का वालिद था, इनका दादा बाबा भी यही बकरियां रखते थे। तो आजकल लोग जितना फार्म वाले हैं, रियाज हंजरा का आजकल नाम चल रहा है, क्योंकि अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। इनका वालिद साहब तो चले गए, तो माशाल्लाह अपने बाप की याद पूरी करवा रहे हैं और बकरियां दिखा रहे हैं। माशाल्लाह रियाज भाई, लोग कहते हैं कि बकरियों का 2-2 दिन का दूध खड़ाते हैं, क्या हम इस सब बकरियों का दूध खड़ाते हैं? ठीक है, बिस्मिल्लाह शुरू जी, हुक्म करो। हाँ हाँ, बातों में तो कोई बात नहीं। मौके पे सुबह शाम, कल सुबह शाम। हाँ मेहमान नवाजी थी सी हाँ, दिल न दुखाए। हाँ दिल न दुखाए, ठीक है। हाँ अच्छा ठीक है। माशाल्लाह रियाज भाई, बकरियों की कीमत मैं बताऊंगा, तुम सिर्फ दूध बताते दे। इस बकरी का दूध दिखा दे जिसके साथ खड़े हो। माशाल्लाह माशाल्लाह इस बकरी के नीचे ये बच्चा है, माशाल्लाह बच्ची मादी। ठीक है, ये बकरी है। कल इस बकरी की मैं रियाज ने कहा 1,20,000, मैंने 1,10,000 कह दिया था। ठीक है, ये देखे बकरी। हाँ चलो ठीक है यार, 2 दिन के लिए वो कोई बात नहीं, ऐसी बात। ठीक है चलो ठीक है, अब लाख के पीछे पीछे आ रियाज भाई। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, आज वीडियो को देखना है, सब वीडियो को देखने से बेहतर है आज वाली वीडियो, आपको मजा देगी। माशाल्लाह ये भी सस्ती बकरी है, नस्ल में बहुत प्योर है। कोई सस्ती नहीं, लाख तो है ना, कम है, अभी लाख से भी कम है। नहीं बच्चा साथ नहीं है भाई, बच्चा साथ नहीं है ना, बात तो सुनो ना रियाज भाई, बच्चा साथ नहीं है। ठीक है, अल्लाह पाक खैर करे। और बकरी दिखा। हाँ ये क्रॉस हो गई थी ये बकरी। हाँ इसकी मैंने वीडियो बनाई थी, आज भी 2 दिन के लिए ये 70,000 की कह रहा हूँ। ठीक है, क्रॉस सामने हुई है, मेरी वीडियो पीछे चेक कर सकते हो। और ये बकरी का मूड हो गया है माशाल्लाह। ये पहला वाला सोई है, बच्चा है रियाज भाई? अच्छा अच्छा अच्छा, दूध यानी कि आखिरी दूध है। हाँ यार वैसे तो फुल मियारी तो खत्म हो गया ना, ठीक हो गया। इसकी कीमत नहीं थोड़ी थोड़ी कीमत 60,000 मोहब्बत प्यार करवा लेंगे कार्गो जैसा।
ریاض بھائی دیکھتا ہے یار میرا بھی لوگوں کے ماشاءاللہ. اور بکری دکھا رہا ہے ماشاءاللہ. یہ بکری ایک گلی نسل کہتے ہیں. اس کے ساتھ بچہ ہے ریاض بھائی ہے؟ اچھا بچہ. چلا بچہ دکھا کے رہا ہے. یہ لال ہے ماشاءاللہ. اس کا دودھ ہے ٹھیک ہے. بچہ بتائے گا کتنی مکیر ہے. بچہ اندر دور ہے. کتنی مہینے سوئی ہوئی ہے ریاض بھائی؟ 3 مہینہ سوئی ہوئی ہے. بچہ بھی ساتھ ہے 3 مہینے کا. وہ بچوں والے فارم پہ شاید کھڑا ہے ابھی. اور اچھا باقی بات یہ ہے کہ ہم اور کیا. ریاض بھائی یہ بڑی بکری دکھا نا یار. ہر وقت لوگ کہتے ہیں اس کو دکھا. یہ کیا بنایا ہوا ہے دودھ اس نے آج؟ کھاڑ ایک منٹ. ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ میرا اللہ. ٹھیک ہے بس اتنا کافی ہے اس کو دکھانا. اس کا ہر والے لوگ کہتے ہیں اور کوئی چیز دکھا ریاض بھائی جو دودھ والی ہیں. گبن کو چھوڑو گبن جب تک ماشاءاللہ. یہ توڑ کیا ہے یعنی کہ اس کا دودھ بکری کراس کے لیے. یہ بھی 3 مہینے کی بچے دیے ہوئے ہیں. اس کا پھر بھی دودھ دیکھ سکتے ہو ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ ہیر. کیا اس کا نام ہے یار؟ ہیر. ہاں پکڑ یار ہیر کو پکڑ. نہیں یار نہیں. آج کل تو اس کا دودھ ماشاءاللہ. پکڑو اس کا دودھ تو دکھانا ہے نا. اس کے پیچھے لوگ کافی لگے ہوئے ہیں. ہاں کھڑا لے ماشاءاللہ. یہ ہے صبح کا دودھ. اس کے نیچے ایک نر ہے ٹھیک ہے. اس کے نیچے نر ہے ماشاءاللہ. تو باقی اگر کوئی بچیاں وغیرہ کوئی لینا چاہے پٹھے وغیرہ لینا چاہے. اور یاد بھی دکھا رہا ہے یہ ماشاءاللہ. یہ بکری کی ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیے جناب اعلیٰ یہ جو سائز بڑے ہیں تو ریاض چھپا کے رکھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. اور آ رہی ہے بکری یہ ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. اس طرح مجھے یاد آ رہی ہے جب ہم شہد اتارنے کے لیے جاتے تھے تو جب دیکھتے تھے شہد کو. ہاں پہلے وہ صحیح ہے. جب شہد اتارتے تھے اس کے مکھیوں کو اڑاتے تھے تو نیچے نظر آتا ہے شہد. بھائی اس کا اتنا بڑا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. ہاں پہلا سوا. اور اس کا موڑ یہ تو کل بچے دیے اس نے. ہاں میں اس کا کہہ رہا ہوں. میں اسی کا کہہ رہا ہوں کل بچے دیے. یہ 2 دانت میں ہے جناب. یہ جناب ماشاءاللہ. ہاں یہ بھی پہلا سو آ گیا ماشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. اللہ ان کی زندگی رکھے. اللہ اس فارم کو برکتیں پائے. آؤ دکھاتے ہیں. یہ چیک کریے جناب اللہ ماشاءاللہ. یہ بھی پہلا سوا ٹھیک ہے جناب. یار اس کا تو دودھ نکالو. یہ بکری پریشان ہے. ہاں اس کا نکالو. بہت ٹینشن میں ہے. ہاں ٹھیک ہے. نہیں ہر وقت لوگ کہیں گے جو لینے آئے گا نا جو ہم بتائیں گے صبح. ہاں بالکل آج معیار پہ بالکل معیار پہ. اللہ پاک خیر کرے. اللہ جس کے نصیب کرے. یہ ماشاءاللہ یہ چیک کریے. ہاں سبحان اللہ بالکل ٹھیک ہے. اوکے ماشاءاللہ ٹھیک ہے جناب. سارا چینل اچھا لگے سبسکرائب کرنا لائک کرنا. 8 منٹ کی ویڈیو بن گئی ہے. بہت بڑی بن گئی ہے.